बच्चा बचपन से ही वैक्यूम चैम्बर में रहता था क्योंकि उसको सांस लेने की बीमारी थी। उसकी माँ रबड़ के ग्लव्स पहनकर उसके बाल काटती और उसको खाना खिलाती थी। उसकी पकाई हुई रोटी का आकार क्रॉस सिंबल की तरह दिखता था। वो लड़के को पढ़ाती और उसको मैनर्स भी सिखाती थी। लेकिन बगल के लप्पू पड़ोसी के बच्चे उसको परेशान करते थे, पर माँ अपने बच्चे को हमेशा उन लड़कों से बचा लेती थी। धीरे धीरे बच्चा बेडढ़ा हो गया। एक दिन वो खिड़की से बाहर खड़ी लड़की को देखता है। एक दिन लड़की भी उसको देख लेती है और वो लड़के से मिलने का फैसला लेती है। वो उसके घर जाती है और पहली बार उसको वैक्यूम चैम्बर में देख हैरान रह जाती है, लेकिन वह फिर भी लड़के के साथ रहती है और वो धीरे धीरे अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अब लड़का स्कूल भी जाना शुरू कर देता है और वे कुछ सालों के बाद शादी के लिए चर्च में इकट्ठे होते हैं। लड़का इतना एक्साइटेड हो जाता है कि वह अपना बलून हटा देता है, जिससे वह बेहोश हो जाता है। पर किस्मत से वह धीरे धीरे सांस लेने लगता है और उसकी बचपन की बीमारी खत्म हो जाती है और लड़का लड़की खुशी से दौड़ पड़ते हैं।